नमो भित्रालय नमो भित्रालय नमो परिहंताय नमो परिहंताय नमो सिद्धाय नमो सिद्धाय नमो आयुर्विज्ञानम नमो आयुर्विज्ञानम नमो वस्त्रायाम नमो वस्त्रायाम नमो लोहे सप्तसाहुम नमो लोहे सप्तसाहुम एसो पंच नमकारो एसो पंच नमकारो सब पाप प्रणासनो सब पाप प्रणासनो मंगलानंच सव्येसि मंगलानंच सव्येसि परमं भवै मंगलम परमं भवै मंगलम ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय जय सच्चिदानंद जय सच्चिदानंद प्रत्यक्ष दादा भगवान भी साक्षी है प्रत्यक्ष दादा भगवान भी साक्षी है वर्तमान महाविद्या क्षेत्र में विचरता वर्तमान महाविद्या क्षेत्र में विचरता तीर्थंकर भगवान श्री शिवंदर स्वामी ने तीर्थंकर भगवान श्री शिवंदर स्वामी ने अत्यंत भक्तिपूर्वक नमस्कार करूच दादा भगवान ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करोटी देवी देवताओं ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूछु मित्रा शासन देव देवियों ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूछु निष्पक्ष पारदी शासन देव देवियों ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूछु आप क्षेत्र रक्षक देवी देवताओं ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूछु अखा ब्रह्मांड जीव मात्र प्रिय स्वरूप ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूछु जगत भरना संत पुरुषों योग पर जगत भरना सत पुरुषों योग पर अनेक प्रकट ज्ञानी पुरुष दादा भगवान योग पर समस्त विश्व कल्याण करो कल्याण करो कल्याण समस्त विश्व कल्याण करो कल्याण करो कल्याण करो अरे कल्याण करवानो निमित्त करवानी अरे कल्याण करवानो निमित्त करवानी अब सब महात्मा हुए हम सब महात्मा हुए परम सत्य आपो सत्य आपो सत्य आपो जगत ना सर्व जीव सुख ने शांति ने पावो जगत ना सर्व जीव समाधान ने पावो जगत ना सर्व जीव मोक्ष ने पावो जगत ना सर्व जीव मोक्ष ने पावो जगत कल्याण हो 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 नीच स्वभाव से सर्वू नीच स्वभाव से सर्वू अंगुलो
समस्त जगत ना
વિચાર જીવો, તીખા વ્યક્તિઓ સાયન્ટિસ્ટો, આ બધા આત્મા જેવું ચેતન તત્વ છે કે નહીં, આત્મા જેવું ચેતન તત્વ છે કે નહીં એ વિચારે છે, સંશોધન કરે છે. કુદરત છ તત્વોથી બનેલી છે, એમાંથી ચેતન તત્વ સિવાય બાકીના પાંચ તત્વોને તો દુનિયાના તમામ સાયન્ટિસ્ટો એક્સેપ્ટ કરે છે. જળ તત્વ, ગતિ સહાયક, સ્થિતિ સહાયક, ટાઈમ અને સ્પેસ, આ પાંચે પાંચ તત્વોને દુનિયાના તમામ સાયન્ટિસ્ટો એક્સેપ્ટ કરે છે. આધ્યાત્મમાં પણ તે છે અને ભૌતિકમાં પણ તે છે, અને બંનેના સેમ પ્રિન્સિપલ છે, એટલે કોઈ તફાવત નથી. તફાવત એ જ છે કે આધ્યાત્મ માર્ગની અંદર જે છઠ્ઠું તત્વ છે, ચેતન તત્વ, એને સ્વીકારવામાં આવે છે. ભૌતિક વિજ્ઞાનમાં ચેતન તત્વને સ્વીકારવામાં આવતું નથી, સમજાય છે? અને માટે સાયન્ટિસ્ટો વિચારે છે કે શું ચેતન તત્વ હશે, શું ચેતન તત્વ હશે તો અનુભવમાં કેમ આવતું નથી, ડોક્ટરોને પણ કેમ દેખાતું નથી, સ્કેનિંગ કરે એમાં પણ કેમ દેખાતું નથી, કોઈ જગ્યાએ તો હોવું જોઈએ. તત્વ છે, તત્વ મીન્સ પરમેનન્ટ એક્ઝિસ્ટન્સ, એની હાજરી જણાવવી જોઈએ ને. ત્યારે જે આધ્યાત્મ વિજ્ઞાનીઓ છે, જે અનુભવી પુરુષો છે, એ સ્પષ્ટ કહે છે કે ચેતન ના હોય તો આ જળ એ શરીર છે અને શરીરને ભોગવવાના સંજોગો છે, એ ઉત્પન્ન ના થાય. જળ એટલું કોઝ કરી શકે અને જળ કર્મો ભોગવી પણ ના શકે. કર્મ બાધી ના શકે અને ભોગવી ના શકે. ચેતન છે એટલે કર્મ બંધાય છે, કારણ કે ચેતન ની સાથે અજ્ઞાન છે. શું છે? પણ જ્ઞાન અને અજ્ઞાન એ ચેતન નો વિષય છે, પણ જળ સાથે જ્ઞાન અજ્ઞાન શબ્દ સંકળાયેલો નથી. જ્ઞાન શબ્દ એ ચેતન સાથે સંકળાયેલો છે. આ જગતની બધી જ અવસ્થા આજે રોબર પણ જોઈ શકે છે, તમે જેવો પ્રોગ્રામ આપ્યો હોય એ પ્રોગ્રામ રોબર. અને ખરેખર આ મન વચન કાયા પણ રોબોટ છે. શું છે? આ રોબોટ પ્રોગ્રામ થી ચાલે છે, પણ આ રોબોટ નો પ્રોગ્રામ એ જીવતા માણસે કર્યો છે, એનો આ ભોગવટો છે, જેને કર્યો છે એ જ ભોગવટો છે. અને પેલા રોબોટ નો પ્રોગ્રામ માણસે કર્યો છે એ પોતાની ડિઝાઇન પ્રમાણે કર્યો છે. કેવો છે? એને રોબોટ પ્રમાણે કેવું કામ લેવું છે એવું અંદર પ્રોગ્રામ
ક્રિએટ કર્યો છે. સમજાય છે? એટલે આ બી રોબોટ છે, પેલું બી રોબોટ છે. પેલું રોબોટ મેન મેડ છે, આ રોબોટ નેચર મેડ છે. શું છે? અને મનુષ્ય બનાવી શકતો નથી, માણસનું મેન્યુફેક્ચરિંગ થાય. સમજાય છે? રોબોટનું મેન્યુફેક્ચરિંગ થઈ શકે, મેન આ નેચર મેડ છે. શું છે? ભાઈ બહેન, પતિ પત્ની, બાળકો, બધા સંજોગ બધાના જુદા જુદા. અને મનુષ્ય બનાવેલા રોબોટ એક જ પ્રકારના એક લાખ બનાવી શકાય, બની શકાય કે નહીં? એક જ પ્રોગ્રામ મનુષ્યમાં પોસિબલ નથી. બધાના જે ડેવલપમેન્ટ છે એ જુદા જુદા છે, બધાના ભાવ જુદા જુદા છે, અને એના કારણે બધાના સંજોગો પણ જુદા જુદા છે. એટલે આત્મા ના હોય તો ભાવ જ ના થાય. શું ના થાય? આ જળ ભાવ કરી શકે? એમ આત્મા ના હોય તો કર્મ ભોગવાય પણ નહીં. આ પંખો લાયા છું, 2 વર્ષે, 5 વર્ષે, 25 વર્ષે ખલાસ થઈ ગયા, તો એને આઉટ ઓફ ઓર્ડર કહેવાય. મરી ગયો ના કહેવાય? શું ના કહેવાય? મરી ગયો કહેવાય? સમજાય છે? જે જીવતો છે એના માટે મરી ગયો શબ્દ આ કામ નથી કરતો. શું નથી કરતો? જે એનું ફંક્શન છે એ કરતું નથી. એટલે આઉટ ઓફ ઓર્ડર છે. મનુષ્યને કહેવાય કે મરી ગયો, પેલા જીવતો હતો, હવે સુધરી ગયો. એ જીવ શબ્દ જે છે એ ચેતન ને આધારે છે. આમાં જીવ શબ્દ લાગુ પડતો. એટલે ચેતન, જીવ અને જળ 3 વસ્તુ છે. ચેતન એટલે આત્મા. આત્મા જન્મતો નથી, જીવતો નથી, મરતો નથી, કાયમ છે. જીવતો કોને કહેવાય? મરે એને જીવતો કહેવાય. પણ મરતો ના હોય, જીવતો ના હોય, શું કહેવાય? શાશ્વત. એટલે આત્મા જન્મતો નથી, જીવતો નથી અને મરતો. જીવ છે એ જન્મે છે, જીવે છે અને મરે છે. અને આ પ્રકૃતિ છે, આ બાહ્ય પ્રકૃતિ છે. એ બાહ્ય પ્રકૃતિ શું કરે છે? એ કુદરતી બનાવેલું મશીન છે. કોણે બનાવેલું? આ મશીન પંચ મહાભૂતોનું બનેલું છે. પૃથ્વી, પાણી, વાયુ, અગ્નિ ને આકાશ, પંચ મહાભૂત. હવે આ મશીન જે છે એ મશીન ઓક્સિજન થી જીવતું રહે છે. શેનાથી? અને હવા પાણીથી આ બોડી બિલ્ટઅપ થાય છે. ઓક્સિજનથી બિલ્ટઅપ નથી થતો, ઓક્સિજનથી જીવતું રહે છે. અને હવા અને પાણીથી બિલ્ટઅપ થાય છે. શું થાય છે? સમજાય છે? હવે આયુષ્ય કર્મ
એ શ્વાસોશ્વાસ લેવાની ક્ષમતા ઉત્પન્ન થઈ જાય છે. કેટલા પાણી પીધું ને કેટલું ખોરાક ખાધું એના આધારે આયુષ્ય કર્મમાં નથી. કેટલા શ્વાસોશ્વાસ લેવાના છો તમે એના આધારે આયુષ્ય કર્મ છે. કનેક્ટેડ વિથ યોર બ્રીથ. તો એટલે આયુષ્ય કર્મ જે છે એ શ્વાસ સાથે જોડાયેલું છે, બ્રીથ. અને પાણી અને ખોરાક એ ફિઝિકલ બોડી સાથે, એને લાઈફ સાથે કોઈ લેવા દે, કોઈ લેવા દે. સમજાય છે? કુદરતનો કાનૂન અને આપણું આયુર્વેદિક એવું કહે છે કે જ્યાં સુધી માણસ 18-25 વર્ષનું થાય ત્યાં સુધી આ બોડીને બિલ્ડઅપ કરવાનું છે. શું કરવાનું છે? જેમાં મકાનને બિલ્ડઅપ કરવું હોય તો રેતી, સિમેન્ટ, લોખંડ, ઈંટો, કલર આ બધું જોઈએ ત્યારે મકાન બને. પણ એકવાર બિલ્ડઅપ થઈ ગયું પછી આ બધી વસ્તુ મંગાવવાની જરૂર નહીં. પણ મનુષ્ય એક એવો છે કે 25 વર્ષે બોડી બિલ્ડઅપ થયા પછી પણ એનો એ જ રો મટીરિયલ સપ્લાય થાય છે. ના, તમે શું થાય? આપણે 10 મિનિટ એટી મંગાવી આ ઘર બને આપણી શું થાય? મૂકવી ક્યાં? કન્ઝમ્પશન તો છે. આ બોડી પછી દિવસે દિવસે ઘન થતી જાય છે. શું થતી જાય છે? કહેને કા મતલબ યે હૈ યે જો બોડી હૈ બોડી બિલ્ડઅપ કી પ્રોસેસ અલગ હૈ ઓર મેન્ટેન કી પ્રોસેસ અલગ હૈ. મગર આમ ઇન્સાન ઇનકો સમજ નહીં સકતા ઓર ઇસીલી જો બિલ્ડઅપ કે સમય જો ફૂલ લે જાતા હૈ મેન બિલ્ડઅપ કે સમય વોહી પૂર કો મેન્ટેન કે સમય લેતા હૈ. ઇટ ઇઝ ટોટલી ઇમ્પ્રેક્ટિકલ. ઓર ફિર બાદ મેં ક્યા હોતા હૈ હમારા શરીર હેવી હોતા હૈ. ક્યા હોતા હૈ? બોડી હેવી હોતા હૈ, વેન્સ કે અંદર કોલેસ્ટ્રોલ બઢ જાતા હૈ, બ્રેન કે અંદર બ્લડ નહીં પહોંચતા હૈ વો ભી સીક હો જાતા હૈ ઓર સબ પ્રકાર કે ડિસીઝ ધીરે ધીરે પ્રગટ હોતે હૈ. આપ સમજે? તો પ્રશ્ન મેડિસિન કા નહીં હૈ, પ્રશ્ન હમારી સિસ્ટમ કા હૈ કે જો બિલ્ડઅપ કે સમય હમકો ફૂડ ચાહિયે वो मेंटेन के समय नहीं चाहिए. इतनी तो कॉमन सेंस ह्यूमन में होनी चाहिए. मगर मैकेनिकल प्रोसेस क्या बताया? तो मैकेनिकल प्रोसेस मालूम नहीं होता है कि कितना जरूरी है नहीं. हमारी इच्छा के मुताबिक, हमारे टेस्ट के मुताबिक, हमारी चॉइस के मुताबिक हम खाना चाहिए. फिर शरीर का क्या होगा? वो 25 साल में डाइजेस्ट कर सकता है, बाद में क्या करोगे? फिर बॉडी हैवी हो जाए, फिर आपकी हेल्थ खराब हो जाए. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट निकाला कि वर्ल्ड में जितने लोग मर जाते हैं उसमें 2 डिवीजन लगा है. बिना खाए कौन मर गए और खाना खा के बीमार होके कितने मर गए उसका परसेंटेज निकाला. खाना खा के बीमार होके मर गए इसका परसेंटेज, और भूखा रह के मर गए इसका परसेंटेज. तो खाना खा के बीमार होके मरने का परसेंटेज था 99%. 1% से भी कम था जो बिना खाए मर गए भूखे.
इसीलिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि दुनिया में फूड नहीं है, ऐसा तो नहीं है, मगर फूड का जो सप्लाई है वो ठीक तरह से होता नहीं है। एक जगह इतना खाना होता है कि जो परोसा गया है उसमें से 30-40% तो फेंक देते हैं, और एक जगह ऐसा खाना है कि जहाँ खाने के लिए लोग तरस रहे हैं कि कुछ जूठा मूठा बचा हुआ है वो भी हम खा लें। हमने आपको आश्चर्य होगा, हमने अमेरिका और यूके में देखा है सिक्योरिटी गार्ड होते हैं गार्डन में रेस्टोरेंट में, वो भी चार गरीब होते हैं, वो क्या करेंगे, वो कचरे में सब फेंका हुआ है उसमें से निकाल फिर सुबह खा रहे, वो हमने देखा है पूरा डस्टबिन निकाल देते उसमें से खाने की चीज कौन सी वो अलग कर देंगे, फिर बाकी रख के वो थैले में भरते फिर कॉलेज में जाके खाना खाने के साथ से क्या है? आप समझे तो कहने का मतलब यह है कि मूल बात आत्मा की, आत्मा की पहचान की, तो जो आत्मा है बिना आत्मा ज्ञान नहीं होता है, क्या नहीं होता है, ज्ञान अज्ञान जो भी कर वो होता है, ये जड़ का स्वभाव नहीं है, ज्ञान चेतन का स्वभाव, और बाकी जड़ चीजें काम करती है ज्ञान जो सब वो तो प्रोग्रामिंग है, क्या है, और इसमें फिक्स हो गया, क्या हो गया, अपने आप मैकेनिकल प्रोसेस होती रहेगी, यह डेवलपमेंट होता है वहां नहीं है, समझे? तो हर बात के लिए ज्ञानी समझते हैं कि आप लोग आसानी से आत्मा को कैसे समझ सके, तो सिंपल बात है, आत्मा का स्वभाव है ज्ञान प्रकाश, क्या है ज्ञान प्रकाश, और वो प्रकाश है तभी हम उसी प्रकाश में ये दुनिया देख सकते हैं और जान सकते हैं। प्रकाश ही ज्ञान माना है, क्या है तो वो क्या प्रकाश है, ज्ञान प्रकाश नहीं है तो कोई चीज आपको दिखेगी भी नहीं और समझ में भी नहीं आए, ये प्रकाश नहीं है तो दिखेगी नहीं, क्या बताया, मगर ये प्रकाश नहीं होगा तो दिखेगी भी नहीं और समझ में भी नहीं, ये स्थूल प्रकाश वो वस्तुओं को सिर्फ दिखा रहा है, क्या कहता है, इसमें ज्ञान और आत्मा में जो प्रकाश है वो ज्ञान प्रकाश है, क्या है, हर चीज को हर अवस्था अनकवर करता है, क्या कहता है, मगर अनकवर कैसे करेंगे, जितने आवरण कम इतना अनकवर ज्यादा, और जितने आवरण ज्यादा इतना अनुगौर कम होगा, यानी समझ में नहीं आता, और सभी प्रकार के आवरण खत्म हो गए वो ही केवल दर्शन, आवरण ही नहीं है वो केवल दर्शन, और केवल दर्शन के बाद ही केवल ज्ञान होता है, तो आवरण है, क्या है, जैसे यहाँ ग्लास है ट्रांसपेरेंट आपको पेंट दिखता है आपको, मगर यहाँ 25 ग्लास लाइन में लगा दूंगे तो
एक ही प्रकार के 25 ग्लास लाइन में लगा दोगे तो नहीं, फिर जैसे जैसे काम करोगे ऐसा आपको बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दिखेगा। इसी प्रकार से यहां मगर मनुष्य के पास बुद्धि होने के नाते वो अपनी लेवल ऑफ डेवलपमेंट से दुनिया को देखता है, लेवल ऑफ डेवलपमेंट। और इसीलिए ज्ञानी कहते हैं कि इंसान अपनी ही बुद्धि से फंस गए, किसी ने फंसाया नहीं। हम कहेंगे क्यों फंसते हैं, बुद्धिशाली आदमी क्यों फंसेगा? तो कुदरत कहती है बुद्धिशाली आदमी ज्यादा फंसेगा, क्यों? और भिखारी आदमी कम फंसेगा, क्योंकि उनकी रेंज एंड रेडियस छोटी है, तो इसको सफर इनकी क्या होगा, लिमिटेड होगा। मगर जिन्होंने दुनिया में साधन संपत्ति सत्ता सब कुछ फैलाया हुआ है, इसको जब छोड़ने का समय आएगा तो सफर किसको जाना होगा? और छोड़ना सबके लिए ऑप्शन है या कंपलसरी? तो एक दिन को सहन करना है, जो मेरा मेरा करके आनंद लिया है इसको छोड़ना तो है। आप सुनिए, हर किसी को 5, 25, 50 रुपया या 100 रुपया ज्यादा दे दिया या तो ज्यादा मांगते हैं तो हम कचकच करते हैं, मगर एक दिन पूरे बंच ऑफ अमाउंट जो हमारे डाल की वो छोड़ दी, और वो कंपलसरी, इसमें ऑप्शन यस गुरु यस। हमारे नाम के जितनी संपत्ति है वो छोड़ना है, हमारे नाम के जितने संबंध है वो छोड़ना है, अंत में शरीर को भी। तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं, तो ये जैसे जैसे समझ में आएगा ये कुदरत, कुदरत का कानून और कुदरती रचना, वैसे वैसे आपको समझ में आएगा कि आत्मा नहीं है तो कुदरत कुछ नहीं कर सकती। ये कुदरत बाहर की जो दुनिया है वो तो रहे, मगर आत्मा है तभी इंसान में ये सब कुछ भौतिक चीजें बना, और उसमें इंसान ही फंस गया। पहले नेसेसिटी से जीता था तो आनंद थी, इच्छाएं मानो थी ही नहीं, प्यास लगी पानी मिलते हैं, भूख लगी पर पेड़ पौधे फल मिल गए बहुत होते हैं, सोने के लिए छत मिल गए बहुत होते हैं, नो टैक्स कहीं भी आना कहीं भी जाना, आप समझे। धीरे धीरे इंसान अपनी बुद्धि से फैसिलिटी ढूंढता गया और वो फैसिलिटी में वो ही फंस गया। पहले सब कुछ पाने का, सजाने का, इकट्ठा करने का, बाद में इसकी सुरक्षा के लिए जीने का, इसको मेंटेन करने के लिए जीने, क्योंकि हम मालिक है क्या है कुदरत है, अपनी ही जाल में वो फंस गया। पाना चाहता था मुक्ति, पाना चाहता था सनातन स्वरूप, और फंस गया भ्रांति के स्वरूप। किसमें फंस गया? जो वास्तव में सुख है ही सिर्फ कल्पना, क्या है? और कल्पना में फंसते हैं तो कहीं और तरह से जीव ऐसी कल्पना में फंसते हैं,
अभी ज्ञान कहते हो, ये पूरी दुनिया जो देती है पांच इंद्रियों से अनुभव में आती है, ये पूरी दुनिया का मालिक ही कुदरत है, हम इसके मालिक, हम सिर्फ इसके यूजर है। जो चीज समय समय पे मिलती है इसका हम उपयोग कर सकते हैं, उपभोग कर सकते हैं, मालिक नहीं। और मालिक बन गए फंस गए। क्यों फंस जाएंगे? क्योंकि एक दिन छोड़ना पड़ेगा, तब फिर दुख होगा। जितना सुख इतना दुख। और इसीलिए अनुभवी दैनिक पुरुष ने बताया है सुख दुख कल्पना क्या है, सुख दुख कल्पना। और इंसान कल्पना से ऊपर नहीं जाता है, वहां तक संसार के अंदर जन्म और मरण के चक्कर में घूमना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं। तब किसी को प्रसन्न करना है तो कर सकते। कुदरत का मतलब, कुदरत का मतलब है सिक्स इटर्नल एलिमेंट्स, टोटल ऑफ सिक्स इटर्नल एलिमेंट्स, और उससे बनी हुई अवस्था को कुदरत की रचना होती है। मगर है चीज तत्व अवस्था में जो चेंजेस अंदर होते हैं वो पांच तरह चेंजेस होता है, विभिन्न होता है, एंड होता है, सब कुछ होता है, वो अवस्था होता है। अवस्था का मतलब ही टेम्परेचर और एलिमेंट्स का मतलब परमानेंट। एक परमानेंट है और उसके आधार से बनी हुई अवस्था वो टेम्परेचर, वो टाइम टाइम जोन वाली और सिक्स है परमानेंट। और क्षेत्र तो सब परमानेंट है क्या? क्षेत्र में तत्व और अपरमानेंट सब परमानेंट। और सिक्स इटरनल एलिमेंट्स इसको इटरनल बोलते हैं, इटरनल का मतलब सच है क्या? तो परमानेंट है, उनकी अवस्था के ऊपर है। और कुदरत और कुदरत की अवस्था के बीच कुदरत का कानून है जिसको कहते हैं लॉ ऑफ नेचर। ये पूरे होल यूनिवर्स को मैनेज करता है, क्या करता है, दिन रात, ठंडी गर्मी बारिश, सूर्य चंद्र तारा ग्रह नक्षत्र, भरती ओस, जंगल पहाड़ नदियां भूमि, ये मूल रूप से कुदरत है। वो भी इनबिल्ट है, ये सब लॉज कुदरत में इनबिल्ट है। इनबिल्ट है बहुत परिवर्तन से तत्व के अलावा सब कुछ परिवर्तन स्थायी नहीं है। और विज्ञान का क्या रोल है? विज्ञान और कुदरत का क्या संबंध है? विज्ञान और कुदरत का क्या संबंध है? विज्ञान जो है वो सिद्धांत के ऊपर ऑटो मोड काम करता है। तो हम कहेंगे सूर्य है, ये चक्र है, कौन से टाइम में वो प्रकट होंगे, ये सब नेचुरल सेटिंग है। इसको कहते हैं लॉ नेचर। कभी भरती आएगी, कब ऊट आएगी, वो भी फिक्स है। एक अंगी तेज चंद्र की शाखाएं अवस्थाएं वो भी फिक्स है। सूर्य का ग्रहण वो भी फिक्स है। सूर्य और चंद्र का नजदीक और दूर आना वो भी फिक्स है। सूर्य जैसे दूर जाता है तो ठंडी ज्यादा होती है, नजदीक आता है तो गर्मी।
चंद्र दूर होता है तो ठंडी कम होती है, नदी का आएगा तो ठंडी ज्यादा होती है, और चंद्र और सूर्य की अवस्था के आधे श्रवण कर ले भर्ती हो जाती है, एनवायरमेंट चेंज होता है। तो ये भौतिक विज्ञान है, हम जो अपने विज्ञान का वो अक्रम विज्ञान विज्ञान है वो भी समझ में करते हैं। भौतिक विज्ञान जो है और आध्यात्मिक विज्ञान है, इसमें डिफरेंस क्या है? फंडामेंटली एक आत्मा तत्व में ही डिफरेंस है, बाकी के पांचों तत्वों का प्रिंसिपल दोनों में एक है, मगर दोनों में रोल अलग अलग है। साइंटिस्ट जो भौतिक विज्ञान जानते हैं वो विज्ञान जान के ये विज्ञान इंसान को कैसे काम में आए, चाहे उसको हेल्प करने के लिए या विनाश करने के लिए, मगर कैसे हम इसका यूज कर सकते हैं, इसके रिसर्च और साइंस बोलते हैं। अध्यात्म में यही बात इसके लिए जानना है कि आखिर दुनिया की सच्चाई समझ में आ गए कि दुनिया में कुछ है ही पांच तत्वों के अलावा। तो जब समझ में आ गए हैं कि दुनिया में जो कुछ भी है वो मेरे दृष्टि से शून्य है, क्यों? क्योंकि मेरा है ही नहीं, शरीर तक मेरा नहीं, वो भी पंच महाभूतों से बना हुआ है, उसका मालिक कुदरत है। तो हम तो जन्म लेते ही सफर बन गए, क्या हो गए? संसार। और ओनरशिप एंडूअर से वो तो भ्रांति है, सफर बन गए ओनर एंडूअर भ्रांति से। आप समझे, आपका एक ही रोल था सफर में, कोई चॉइस है तीनों गति में से तीन गति, ये तीनों गति में सिर्फ सफर है, उसमें क्रिएशन है ही नहीं। क्या क्रिएशन है ही नहीं, मनुष्य भाव में सफल भी है और क्रिएशन भी है, दोनों है, क्योंकि कुदरत का ये कानून है जहां से जो गति में से कर्म पालने की सत्ता कुदरत में दी है, वो ही गति में सभी प्रकार के कर्मों को खत्म करके मोक्ष में भी जा सकते हैं। ये दोनों एक उसके पास है, एक नहीं दोनों की और कर्म से छुटने की दोनों शक्तियां हैं, बाकी तीन गति में कर्म बांधने की शक्ति नहीं है और मोक्ष जाने की शक्ति सिर्फ नो क्रिएशन, कर्म चार नहीं कर सकते, बाकी तीन गति मनुष्य उससे जो हैप्पीनेस फील होती है, ऐसी हैप्पीनेस आत्मा में नहीं है। उसका हैप्पीनेस का स्वभाव कैसा है कि इस दुनिया के अंदर उसको कोई भी चीज न पाना है न छोड़ना है, वो स्वयं को ही है, मगर विदाउट इग्नोरेंस एंड विदाउट डिपेंडेंसी को है। हम अज्ञानता से सुखी दुखी है, हम विनाशी आधारों से सुखी दुखी है, ये स्वयं सुखी है,
इसमें अज्ञान भी नहीं है और डिपेंडेंसी भी नहीं है, स्वयं बट नेचर उसका स्वभाव ही सुख है। एक भाई ने कहा था मुझे, देखो लॉजिक, एक भाई ने कहा कि ये माइक है इसको भी हम कहेंगे कि सुखी है, उनके पास भी अज्ञान नहीं है, ठीक है, और इनके पास भी बिलीफ नहीं है, डिपेंडेंसी नहीं है, तो आप इसको सुखी कहेंगे? दुखी कहेंगे? नहीं। आप समझिए, तो क्या इसमें भी यही क्वालिटी है, इसमें अज्ञान भी नहीं है और डिपेंडेंसी भी नहीं है, नहीं, ठीक है, तो डिफरेंस क्या है? तो इसीलिए इसके अंदर ज्ञान प्रकाश नहीं है, क्या नहीं है? प्रकाश तो उसमें भी है मगर ज्ञान, तो ज्ञान प्रकाश वाला फील कर सकता है जब आप समझे, प्रकाश लाइट इससे फीलिंग होती है, आप समझे, और क्या कर सकता कि इतना महत्व है और इसी के तहत भगवान ने भी खुद ने कहा कि ग्रह और अग्रह दोनों पास है मगर साइंस तो यूनिवर्सल है, भौगोलिक साइंस अलग, अकर्म साइंस अलग, ऐसा नहीं है, दोनों में साइंस तो और मैं वही साइंस की बात करता हूँ, इसीलिए क्रम अक्रम की नहीं करता, दोनों पास अपनी जगह पे साइंस है मगर मैं पास की बात नहीं करता हूँ क्योंकि दोनों पास में दुआ सीखा गई, क्या है दूर से पास जैसे अक्रम में दोष तो नहीं है, ये कुदरत का कानून समझने से हम उसको दोष से अलग ले लेते हैं, ऐसा नहीं है। अकर्म के अंदर सिद्धांत के रूप में डुअलिटी नहीं होती, मगर अकर्म नहीं समझने से डुअलिटी को ही पोषक मानते हैं और मनाते हैं और आपको वही फॉलो करना है, आज क्या कहेंगे, कर्म में भी डुअलिटी और अकर्म में भी डुअलिटी, दोनों में डुअलिटी से ही पोषक होता है, तो प्रिंसिपल रहा ग्राउंड ऑफ स्टेट, आज पूरा फॉर्मेट हो गया है, क्या हो गया, दुनिया के हर जगह है वो फॉर्मेट है और अध्यात्म विज्ञान भी और फॉर्मेट है, तो फॉर्मेट हो गया, अभी आप कहो कि साइंस है, हाउ इट इज पॉसिबल, यू हैव टू फॉलो द फॉर्मेट, इट मींस इट इज वन काइंड ऑफ रिलीजन, सेम प्रिंसिपल की बात है, भाव करने वाला अलग ही है और अलग ही रहेगा, प्रश्न ये नहीं है, प्रश्न प्रिंसिपल का है, सिद्धांत क्या है, मन वचन काया की अवस्था मात्र स्थूल से सूक्ष्म से मोहन के अभी उसके माध्यम से हुई हुई कोई भी क्रिया जब आप पुरुषार्थ बोलोगे प्रिंसिपल ही खत्म हो गए, क्या सिद्धांत ही खत्म हो गए, फिर आप कहोगे ये अक्रम है, नहीं, फिर आप कहना पड़ेगा ये अक्रम पाठ है,
अक्रम विज्ञान अक्रम सपा जैसे जैन धर्म वैष्णव धर्म शिव धर्म स्वामी धर्म ऐसे अक्रम धर्म हो गए या उसको साइंस नहीं बोलते ना सब जब आपने रूटी निकाल दिया फिर आप साइंस कह सकते हैं बेस खत्म कर दिया अध्यात्म का बेस है प्रसाद करने का मतलब कुछ अचीव करना या कुछ लॉस करना ये सब्जेक्ट नहीं है धर्म में तो प्राप्ति करना वो सब्जेक्ट नहीं है पुण्य प्राप्त करना है अच्छे सद्गुण प्राप्त करना है वो सद्गुण वो हमारी इच्छा है अध्यात्म के पुरुषार्थ को कहाँ पुरुषार्थ होते हैं हमने अभी तक एक इंद्रिय शरीर के पंचे इंद्रिय और मनुष्य भाव में आने के बाद जितना भी अज्ञान क्यूमुलेट किया है क्या किया है क्यूमुलेट किया है इसको सिर्फ डिस्ट्रॉय करना है यह अध्यात्म सिर्फ और वो भी अज्ञान मन वचन काया बीच में नहीं आएगा और वो सिर्फ बिलीव के रूप में क्या है थॉट स्पीच एंड एक्शन के रूप में नहीं है बिकॉज थॉट इज मैकेनिकल स्पीच इज मैकेनिकल एक्शन इज मैकेनिकल बट द विजन इज नॉट मैकेनिकल तो फोकस कहाँ है अध्यात्म विजन और विजन में जो रॉन्ग बिलीफ होती है ख्याल है इसको मिटाना वही अध्यात्म मार्ग का पुरुषार्थ है और इसमें कुछ पाया नहीं है सिर्फ क्या करना है अज्ञान को मिटाना क्योंकि आत्मा में तो अनंत ज्ञान है इसको अनंत ज्ञान वाला बनाना नहीं है मगर जो अज्ञान के जो कर्टेन है इसको क्या करना है रिमूव करना है सो साइंस में सीधा प्रिंसिपल है दे मेरे को पूजा करने के लिए आरती करने के लिए तो साइंस क्या कहता है प्रकृति को जो करना है वो करें ये उसका उदय करना है मगर मेरे को मैं पूजा करने वाला हूँ अज्ञान मिटा दो पूजा करने से पुण्य मिलेगा अज्ञान मिटा दो पूजा करने से मेरे को सम्मान सम्मान मिलेगा अज्ञान मिटा दो क्यों क्योंकि ये रॉक बिलीव है वो मिटानी पड़ेगी अगर ये रॉक बिलीव रहेगी तो मन से भी आप पूजा करोगे या तो भाव करोगे पुण्य के लिए भी आप भाव करोगे धर्म का पालन करने के लिए भी भाव करोगे तो ये भाव को फिर आपको पुरुषार्थ कहना पड़ेगा क्योंकि है वो सिर्फ मगर आप उसको पुरुषार्थ मानते हैं नहीं करेंगे तो भाव तो करेंगे फिर अज्ञान पक्का होता है ना तो जब बेस गलत है तो उनकी कितने भी स्लाइड निकालो क्या होगी रिलेटिव इसमें यूनिवर्सल प्रूफ नहीं तो मिस्टेक क्या है मिस्टेक एक्शन में नहीं स्पीच में नहीं है थॉट में नहीं है तो करेक्शन यहाँ करते हैं यहाँ नहीं करते हैं जय सर किस तरह से हम उसमें आगे बढ़े बता कर्म टोटल कर्म है आठ प्रकार कितने 1-8 उसकी दो ब्रांचेस है एक घाती कर्म और दूसरे अघाती घाती कर्म है वो क्यूमुलेट है क्या है कितने अवतार से कैरी ऑन होता है साउंड होता रहता है और जो अघाती कर्म है सिर्फ एक अवतार का है और उसका एंड आ जाता है सब एंड होगा कौन होगा इसका इफेक्ट आ गया खत्म हो गया
फिर क्या है प्रॉब्लम, मतलब जो खाते करते हैं वो कैरी फॉरवर्ड होता है और ज्यादा पक्का बनता है, रॉन्ग पक्की राग द्वेष क्रोध मान माया तो मिथ्या का मिथ्या दर्शन मौनी का सब क्या बनता है, पक्का बनता है एवरी पार्ट। तो वो जो मिथ्या के मिथ्या दर्शन और मौनी करना है वो क्वांटिटी के रूप में नहीं है, क्वालिटी के रूप में है। पर मन जब क्या है नहीं होता वो क्वांटिटी के रूप में है, आप समझे, क्वांटिटी के रूप में पाप और पुण्य सबको क्वांटिटी का है, एक दिन की भुगतान, एक घंटे की भुगतान, छह महीने की भुगतान है, कम पैसे की भुगतान, ज्यादा पैसे की भुगतान, आप समझे। तो यह क्वांटिटी है, अपमान मिलना कितनी बार, मान मिलना कितनी बार, सब क्वांटिटी, हर चीज में क्वांटिटी, रिलेशन पाओ मटेरियल पाओ सब में क्वांटिटी है, यह क्वालिटी है क्या है। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन क्वांटिटी एंड क्वालिटी, हाउ वी कैन हम इसको अलग कैसे कर सकते हैं। तो कैमरा के अंदर जो रोल होता है, रोल पहले कैमरा आता था, रोल कोड़ा था, तो उसमें 16, 32, 64 ऐसा कुछ पिक्चर ले सकते थे उस समय के बाद। तो कैमरा में जो पिक्चर लेते हैं वो क्वांटिटी है, यू कैन काउंट इट, मगर जो मिरर में पिक्चर होता है वो क्वालिटी है, यू कैन नॉट काउंट इट। क्या हमारे घर में मिरर है 6x6 फीट का, उसमें कितना पिक्चर हुआ अकाउंट कर सकते, ये क्वालिटी है। तो क्वालिटी जो है इसकी जड़ से प्रॉब्लम है, क्या है, बस वो रॉन्ग बिलीफ से नए कर्म बन सकते हैं, क्या होता है वही रॉन्ग बिलीफ से नए कर्म बनते हैं, बिलीफ तो वही की वही पक्की होती है। तो बिलीफ को निकालना, रॉन्ग बिलीफ को निकालना, वही ज्ञान दर्शन और मौन्य कर्म के आवृत्ति का, तो उसमें इंटरनल स्ट्रेंथ चाहिए, क्षत्रियता चाहिए, पराक्रम चाहिए और कर्मों बांधने के लिए प्रसाद चाहिए और कर्मों को मूल से निकालने के लिए पराक्रम चाहिए। कर्म बांधना है तो प्रसाद चाहिए, देवलोक जाना है, नरकलोक जाना है, पशुलोक जाना है, मनुष्य भाव जाना है, अच्छा मनुष्य भाव चाहिए, अच्छी सुविधा चाहिए, तो उसे चाहिए, जन्म मरण से मुक्ति पाना है तो पराक्रम चाहिए, इस साधारण को साथ में, क्योंकि अज्ञान को लेकर देखो पैसा मेरे पास 100 करोड़ है, इसमें से 1 करोड़ दान देना वो तो इजी है, इसमें से कुछ देना है, आप सुनिए, मगर पैसे में सुख ही नहीं है, वो दृष्टि निकाल दे, वो पुरस्कार नहीं है, पराक्रम है, यू अंडरस्टैंड दिस। तो ये पराक्रम जो है इससे ज्ञान दर्शन मूल्य खत्म हो गए, पुरस्कार से है, ये धर्म होता है, सामर्थ्य की लाइफ होती है, सुविधा मिलती है और पाप होने के कर्म होते हैं, मगर प्राप्त से जो बोलते हैं जो मानते हैं इसको रियलाइज करना पड़ेगा, सिर्फ बोलने का नहीं। अब सुनिए, आज हम सब बोलते हैं क्या बोलेंगे, चरण ये दुख को कैसे मिटा,
कर सकते हैं वो प्रयास करते हैं या और कोई चीज पैसों को मिलता है वो प्रयास करते हैं, मगर अंदर नहीं सुख है, इसमें से हम सुख की अनुभूति करें वो प्रयास नहीं करते, वो सिर्फ आपकी बिलीव है अनुभूति है। और कैसे आएगी जब आप इसका यूज ही नहीं करोगे तो अनुभूति कैसे होगी? तो यह पराक्रम की बात है, क्या है और संसार में पूछा है यहाँ आज देखो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन तीर्थंकर एंड साधु। साधु भी गर्भवास होते हैं, तीर्थंकर क्या केवली भी गर्भवास होते हैं, जब साधु दीक्षा देते हैं वो भी गर्भवास होते हैं, एक साधु भी छोड़ता है पर व्हाट इज द डिफरेंस, दोनों ने त्याग किया है। मगर जो साधु आई एम टॉकिंग अबाउट द कॉमन साधु नॉट कोई स्पेशल और पर्टिकुलर, जो साधु होते हैं वो जितना भी त्याग करते हैं घर परिवार साधन संपत्ति सत्ता वो सब कुछ लिस्ट दिमाग में अंत तक रहते हैं बिकॉज स्टिल दे नो द वैल्यू ऑफ त्याग। सो कुदरत कहते हैं त्याग के सवाले आपने अपनी क्रेडिट को यूज नहीं किया, नेचर विल गिव यू द क्रेडिट इन द फ्यूचर, दिस इज योर क्रेडिट यू कैन यूज टुडे और टुमारो, क्योंकि आपके दिमाग में लिस्ट है कि ये मैंने छोड़ा है मेरा था और मैंने छोड़ा, नेचर विल गिव यू क्रेडिट एंड देन दे विल द रिजल्ट इन द नेक्स्ट पर्सन। तो त्याग के सवाले यस और नो, और चेतनकर यहाँ केवल क्या है क्या करेंगे घर बार परिवार सब कुछ छोड़ा छोड़ देते हैं, फिर पीछे मुड़कर भी नहीं देते कि मैंने महल छोड़ा संपत्ति छोड़ा राजपाट छोड़ा पत्नी परिवार छोड़ा नौकर जाकर छोड़ा मैंने सत्ता छोड़ दी, ये भी वो देखते हैं मुड़के देखते रात क्या बोलते हैं ये भूसा नहीं करते अंदर से होना चाहिए, मतलब किस तरह से उसको निकालना है इसे होने देना वो तो अंदर से देना अंदर से कैसे निकालना उसको निकालो बस बस वो ध्यान करो बस बस। एक व्यक्ति मेरे को प्रश्न करती है कि स्वामी जी मैंने किसी को हेल्प किया करता हूं तो मेरे को पुण्य मिलेगा, फिर मैंने दूसरी बार किसी को हेल्प किया अकर्ता भाव से तो क्या मिलेगा, तो मैं बोला अकर्ता भाव से करोगे तो मोक्ष मिलेगा और कर्ता भाव से करोगे तो पुण्य मिलेगा। क्रिया एक ही है, क्रिया कर्ता भाव से करोगे तो पुण्य मिलेगा और अकर्ता भाव से तो मोक्ष मिलेगा, मतलब मुक्ति और आगे अज्ञान में पूछेगा मेरा था और मैंने दिया वो अपना निकल गया तो अकर्ता कुदरत का ही था कुदरत ने दिया और मैंने किसी को दिया है तो किसी ने दिया तभी मेरे पास है, मैं किसी को देता हूँ ये कुदरत का क्रम है, इसमें मैं देने वाला नहीं, आई एम ओनली इंस्ट्रूमेंट। तो हर बात को उस सिद्धांत से समझ नहीं पड़े हैं, श्रद्धा नहीं चलेगी विज्ञान में श्रद्धा नहीं चलेगी, यू हैव टू फॉलो द प्रिंसिपल, श्रद्धा से दुनिया चलेगी धर्म चलेगा सामाजिक जीवन चलेगा मुक्ति का मार्ग नहीं चलेगा, गिर जाओगे अच्छे कर्म अच्छा करोगे तो भी गिर जाओगे करता हो सके आप समझिए। तो मेरे को तो पहले जमाने में आज से करीब 100-200 साल 250 साल 500 साल पहले का जो सृष्टि थे सृष्टि उनकी जो सोच है वो मेरे को बहुत पसंद आती है, उनकी सोच बहुत ब्रॉड होती है, क्या होती है ब्रॉड विकसित छोटे नहीं होते, वो सोचते हैं क्योंकि वो अहिंसक है और इसीलिए उसकी बुद्धि पावरफुल है,
जितना जितनी हो सका हो इतना प्रेम था बोले। तो वो सोचते हैं कि इतने सारे लोग मेरी चीज खरीद के मेरे को प्रॉफिट देते हैं, ठीक है, मैं नहीं बेच रहा हूं और मैंने 1 करोड़ आइटम बनाए और करोड़ आइटम समाज के लोगों ने खरीद लिया और मेरे को प्रॉफिट मिला, यस यानी इनडायरेक्टली वही लोग मेरे को पैसा दे रहे हैं, मेरे को रीच बना रहे हैं, यस ठीक है, लेकिन क्यों बना रहे हैं मेरे को रीच क्यों बना रहे हैं, क्योंकि मेरा पुण्य है, क्या तो पुण्य के आधार से वो खरीद गए, आप समझे। आज मुकेश अंबानी ने क्या कर दिया, हमारे घर में सबके घर में ATM रख दिया, अभी हर मिनट 250-250 भरते रहो, वो खींचता रहेगा, पासवर्ड उनके पास है, पासवर्ड आपको बोलने चाहिए और ये डिपोजिट वो विड्रॉ कर लेंगे, ATM आपके पास मगर पासवर्ड बिना घर पे आए वो पैसा ले जाता है और रिच बनता है बिकॉज ऑफ पुण्य। तो इसीलिए ऐसे ब्रॉड विजन वाले स्पेशली लोग सोचते हैं कि आखिर मैंने जो पुण्य से कमाया है वो तो है तो समाज का नहीं, वो मेरा नहीं है, पुण्य से मेरे पास इकट्ठा होता है तो समाज का नहीं, करोड़ों लोगों का पैसा है, यह सब फिर वो क्या समझता है, तो मैं पैसे का यूज करके क्या करूंगा, पुण्य कैसे बना, किसी को देने से वो तो समाज के हर व्यक्ति को जब जरूरत होगी वो देता है, अपना जीवन तो अच्छा जिएगा, बाकी सब पैसा समाज के हर व्यक्ति को बांटता रहेगा जरूरत के मुताबिक, अच्छा करने के लिए सोचेगा, एजुकेशन का हो, मेडिकल फील्ड का हो, या तो कपड़े का हो, फूड का हो, किसी की शादी का फंक्शन का हो, कोई भी ऐसे बड़े बड़े फंक्शन होता है उसका एक ही नेचर व्यक्ति को हेल्प करो क्या करो। तो हम सोचते हैं लोगों को इतने सारे लाख लोग मेरे हेल्प कर दिए, खाना पीना कपड़ा जो भी चाहिए समय समय पर दिया, किसी को मेडिकल किसी को फीस जो भी चाहिए समय समय पर दिया, तो कुदरत क्या कहती है, ये तुम्हारा नेक्स्ट बर्थ का इंडिया नेक्स्ट बर्थ का बस नेक्स्ट बर्थ में जाएगा हम आपको देखता ऊपर से आएगा, ये आपको समझ आएगा, बस यही कहती है ना, कोई ऊपर से पैसा देता नहीं, यहां से मिलता है। तो उनकी सोच देखो, पहले जब कसूर की लाल गई मोहम्मद लाल वो उसकी सोच कैसे थी, पैसा तो कमाते थे 60 मिनट सब सामाजिक कार्य थे, गुजरात की यूनिवर्सिटी के अंदर आप फोटो में लगाए, साइंस लेबोरेटरी भी उन्होंने लगाए, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट भी उन्होंने लगाए, पुस्तकालय बड़े बड़े दोनों बनाए, जो मासूम पीपल आज भी यूज करते हैं, तो जो लोग यूज करेंगे बेनिफिट लेंगे उनके लिए ATM बने, इनपुट का कर्ज उतारना पड़ेगा, अभी आप समझ आए, ऐसे ऐसे होता है। तो ऐसे विचार लोग ऐसे पैसा गवाते नहीं है, मिसयूज नहीं करते हैं, वेस्ट भी नहीं करते हैं, जहां जहां जरूरत है वहां वो भरते रहते हैं सामान बिना नाक जाते, इंसान क्या है गलत काम के लिए नहीं देखते मगर जरूरत के लिए देखते, और वो भी अपेक्षा नहीं रखते हैं, क्या नहीं रखते हैं कि मेरे को वापिस दे, मेरे को मान दे सम्मान दे, वो अपेक्षा नहीं, और उससे क्रेडिट मैक्सिमम होते हैं, अपेक्षा रखोगे इससे क्रेडिट कम होते हैं, आप समझे, हर चीज आप सहज रहे तो मैक्सिमम बेनिफिट, असहज रहे बेनिफिट कम हो, मैंने दिया है
वो मेरे को मान ले, सम्मान ले, रिस्पेक्ट करे, सलाम करे, ऐसी अपेक्षा रखूंगा तो इसका रिवॉर्ड कम मिल जाएगा। क्या आपको अभी इनके शुद्ध है आप समझे? तो ये सब बात है, उसको समझने पड़े। लॉ ऑफ नेचर ये किसमें आया है? हर बात में लॉ ऑफ नेचर से आता है, बिकॉज कुदरत का कानून एप्लीकेबल टू एनी लिविंग बीइंग क्रिएचर। अगर वो जानता है कि नहीं जानता है, फिर भी एक कुदरत का कानून तुम्हारी दृष्टि के आधार से काम नहीं करेगा। वो तो सबके लिए एक ही काम करेगा, नहीं समझते तो भी कुदरत का काम तो काम करेगा। जाने और अनजाने में सबकी भुगतान तो है। तो ये बात सबको समझनी पड़ेगी, जीवन छोटी छोटी बात मगर प्रिंसिपल सब क्या बताए। लोअर सीट पे डीप में जाता सिद्धांत को समझो। हम अपने जीवन में बहुत सारी लाइफ स्टाइल ऐसी लेकर आए कि वी वेस्ट अवर मनी, वी वेस्ट अवर मटीरियल एंड वी वेस्ट अवर एनर्जी, आयु साइंस वो भी वेस्ट कर रहे हैं। तो ज्ञान के लिए वेस्ट क्यों करते हो आप समझे? इसका प्रोडक्शन निकालो। भाई प्रोडक्शन क्या निकालेंगे इसका? कोई बात नहीं, आपके पास पैसा है तो किसको पैसे से हेल्प करो आप समझे? मेडिकल, एजुकेशन, जो भी चल रहा हो, नीड भी रखो, नॉट टू ऑल। अगर वो नहीं कर सकते इकोनॉमिकली आप साउंड हो, किसी के लिए प्रार्थना करो ये भगवान का दुख है वो दुख दूर हो जाए, ऐसी तो प्रार्थना करते हैं। कोई भी है, नेबर है, रास्ते में जाता है, रिलेटिव है, फ्रेंड है, कोई भी है, प्रार्थना कर सकते हैं ना। बट नेचर विल गिव यू क्लैरिटी बिकॉज ऑफ ह्यूमैनिटी। ह्यूमैनिटी इज फ्रेंड बात में तो दूसरा काम क्या करो जो भाव नहीं कर सकते, हेल्प नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। सभी प्रकृति में परमात्मा को देखो। परमात्मा देखने से क्या होता है फायदा? तो कि जिस व्यक्ति के अंदर परमात्मा देखोगे इस व्यक्ति के लिए राग द्वेष नहीं होते। तो ये छोटे छोटे प्रयोग हैं, मगर हमारी एनर्जी को वेस्ट क्यों कर रहे हैं राग से या द्वेष से? बस इसको कहते हैं आध्यात्मिक परिभाषा में इसको उपयोग कहते हैं। क्या कहते हैं? उपयोग एंड प्रॉपर यूज। आपकी शक्ति का प्रॉपर हर साइंस यूज कर। किसी के लिए हमने सुना कि व्यक्ति बहुत दुखी है, हो सके तो प्रत्यक्ष हेल्प करो, नहीं हो सके तो प्रार्थना करो। उससे भी प्रार्थना नहीं करनी क्योंकि उसको सुधार को राग भी नहीं और कहने का मतलब है हम इसको उनको बेनिफिट है, बेनिफिट है कि नहीं वो छोड़ दो, हमको तो बेनिफिट है ही आप समझे। और ये मत समझो कि हमको दिखता नहीं है तो कैसे काम करेगा। कुदरत का कानून दिखता नहीं है, इसका रोल अपने आप हो जाता है, वो दिखता नहीं है। समझ में आया? जब कुदरत को देना है तो अंजाम से आप लॉटरी होंगे तो भी लग जाएंगे, पर कुदरत को नहीं दे पाए जिंदगी भर कर लेते तो नहीं लगेगा। जब आपकी तकदीर में नहीं है तो क्या करेंगे? इसीलिए बाहर के एविडेंस तो हम देख सकते हैं, कुदरत का एविडेंस देख नहीं सकते। बहुत बड़ी बात है। और इसीलिए मैं कहता हूँ पूरी दुनिया जो है आप देखोगे तो मालूम होता है इसमें तो सच्चाई होगी। एवरीथिंग इज वेल, ये भ्रांति क्या है? और भ्रांति से ही चलता है, भ्रांति से ही चलता है, कुछ सच्चाई नहीं दुनिया में। ये सब ब्रेक हो सकते हैं, क्या है? कोई परमानेंट ट्रूथ नहीं है। तो ड्रामेटिकल ड्रामा होता है वो टेम्पररी ट्रूथ होता है,
ये भी ड्रामा है, ये टेम्पररी ट्रूथ है, मगर तो ये कुदरत रोग कैसे पूरा करवाता है, अब देखो वो तो खुद नहीं आते हैं, रोग पूरा करवाता है। आज 20 साल की उम्र में पति पत्नी ने शादी कर लिया, साठ फेरे भरते हैं, ठीक है, और बाकी 7 इयर्स भी इस पर भेज देते हैं, ये चमत्कार नहीं तो क्या है? 20 साल की उम्र में साठ फेरा भरते हैं, 7 इयर्स की रिस्पॉन्स लेना, ये बिलीव नहीं तो क्या नहीं है? और कौन करवाता है? क्यों हिसाब रखे हैं? यह आपकी बुद्धि से, मेहनत से, हौसले से नहीं होता है, कुदरत दोनों को मिलाता है, क्योंकि दोनों का हिसाब है, बात होने का है, प्रवाह तक पूरा करना है, आप समझे? तो ये साधारण बात नहीं है, कुदरत सभी व्यक्तियों को अपना रोल हिसाब का खत्म करवा के ही रहे, इसमें चॉइस नहीं होता है, समझ में आया? इसलिए हम अपनी बुद्धि से, होशियारी से, चालाकी से उसको चेंज कर सकोगे? इम्पॉसिबल, पॉसिबल ही नहीं, बिकॉज कंट्रोल ही नहीं आता। यू आर नॉट कंट्रोलर ऑफ योर माइंड स्पीच एंड एक्शन, नेचर इज कंट्रोल, क्योंकि कुदरत ने ही बनाया है, कुदरत ही चलाता है, क्रिएटर ऑपरेटर एंड डिस्ट्रॉयर, ऑल द थ्री रोल्स आर कंट्रोल एंड गवर्न बाय द लॉ ऑफ नेचर। इसमें आपके पास कोई फ्रीडम ही नहीं है, सेल्फ मानते हैं क्या है? सेल्फ मानते हैं, और इसीलिए ज्ञानी कहते हैं श्रीमद राजचंद्र, कर विचार तो आप समझे, उनने साफ बोल दिया, रजपन के रिद्धि वैमानिक देव ने सर्वे मान्य पुद्गल, सब पुद्गल स्वभाव के जो गुण किए हैं वो राजा भी कोर्ट का रंग होता है और भिखारी भी, इसमें कोई किसी भी आज की फ्रीडम नहीं है, और इसीलिए ये जगत में कोई जगह मोह करने की जगह जरूरत नहीं है, ये सब बॉन्डेज है, बंधन क्या है? और बंधन में से हम हैप्पीनेस ढूंढते हैं। एक व्यक्ति कहती है कि मेरे को तो इन लोगों ने जेल में बिठा दिया, क्या बना दिया? फ्रीज में, मैं बहुत पैसा वाला था, तो बोला कोई डर नहीं, जेल में तो रहना पड़ेगा, आपको ए सी लगा दो, ठंडक खाना भी मिल जाएगा आपकी चॉइस का, कपड़ा भी मिल जाएगा, क्या होता है, सब कुछ मिल जाएगा, सुविधा क्या होगा, मगर जेल से बाहर? ऐसे हम अपने घर के अंदर जैन में ही है, तो समझे ना? ये कुदरत कहती है तुम्हारी जेल कैसे मालूम है, बड़े बाहर निकलते हैं, मगर बाहर निकलते समय दिमाग में तो घर ही रहता है, क्योंकि आप जैन में हो, कभी फिजिकली कभी मेंटली, मगर है जेल से बाहर नहीं हो आप, सुनते हैं जैन है क्योंकि अज्ञानता है, क्या है? अज्ञान नहीं है तो क्या ज्ञान? कोई भी अवस्था देखो, कोई भी अवस्था, या तो फिजिकली होती है या तो मेंटली, बस वही तो बंधन है, वही तो बंधन है, पूरी लाइफ जिंदगी, पूरी लाइफ इंसान अपने जीवन को सेट करने में लगा देता है, क्या छोटा है खेलना, फिर पढ़ाई करना, फिर पैसा कमाना, फिर शादी करना, फिर बच्चे पैदा करना, इनको बड़ा करना, इनकी शादी करवाना, इनके बच्चे को भी संभालना, ऐसे करते करते लाइफ को सेट करते करते फिर एक दिन वो अपसेट है, अभी समझ में नहीं आता है काफी सैड अपसेट होने के लिए किया, मगर वो मालूम नहीं है क्योंकि अवेयरनेस नहीं है, ब्रॉड रीजन ताकि मैं भी जा पाए। श्रीमद राजचंद्र कहते हैं लक्ष्मी अने अधिकार बद्धता सुमत्यो तेनो कहूं
ये दुनिया में कोई चीज की जो प्राप्ति लगती है वही प्राप्ति, ये दुनिया प्राप्त करने के लिए नहीं है, ये दुनिया प्राप्त पाप और पुण्य की भुगतान के लिए है, प्राप्ति के लिए है ही नहीं। किसी के लिए दुनिया प्राप्ति के लिए यही है, सिर्फ भुगतान के लिए पाप और पुण्य है। इसको हमने कॉन्सेप्ट बना दिया प्राप्ति, क्यों? क्योंकि प्राप्ति के पीछे हमने हमारी बिलीफ है हैप्पीनेस। क्या बिलीफ है? पसीना। ये दुनिया में सुख जैसी कोई चीज ही नहीं, कोई चीज ऐसी नहीं कि जिसमें सुख है अनलेस योर इंडिविजुअल विल। आप सुनिए, सुख जैसी दुनिया में कोई चीज नहीं, मगर ये समझना है इतना आसान नहीं। डाइजेस्ट करना, रियलाइज करना, उसमें क्षत्रियता दिखानी, वो आसान नहीं। समझ में आया? ऐसा है, बुद्धि से तो समझ जाती, क्षत्रियता नहीं जाती। क्षत्रियता का मतलब बाहर की एक्शन में, अंदर विजन में जो एक्शन है वो होना चाहिए, वो क्षत्रियता की बात करता है। बाहर का कोई चीज करने के बाद छोड़ ही देना है, वो आज जीवित होते होते चली गई तो छोड़ क्यों नहीं सकते? मरने के बाद भी छोड़ने की चीज ये जाओ क्या करो, तो जीते चली गई एनी है, कोई लूट के ले गया, चालाकी करके ले गया, बुद्धि से ले गया, आप समझे? मगर वो जाने वाली चीज चीज वो ही गई है, ठीक है? तो कुदरत ऊपर से क्या बोलती है, इंसान नीचे मिलकर गिनता है कितनी मिलकर बनी, कितनी संपत्ति बनी, कितने साधन बने, वो काउंट करता है, और कुदरत उसको ब्रीथ गिनता है कितना बाकी रहा है। नहीं समझ में आया? कितना बाकी रहा है मुझे लेके जाओ। तो दोनों का कैलकुलेशन क्या है? कुदरत कहता है देखो कैसा इंसान है, अभी काउंटिंग करता है, ब्रीथिंग काउंट नहीं करता है, मिलकर का काउंटिंग करता है। ब्रीथिंग मर रहा होता है मिलकर ध्यान से, तो ब्रीथिंग का काउंट करो, मिलकर ध्यान नहीं करो, वो तो वैसे भी याद है। समझ में आया? तो एक भाई ने बताया, एक सज्जन ने बताया मेरे को कि स्वामी जी मैं तो मिलकर इसीलिए इकट्ठा करता हूँ मेरे परिवार के लिए। मैंने बोला बात सही है, आप परिवार के लिए करते हैं, यू आर द सोशल एनिमल। मैं सोचा मगर जिस परिवार के लिए करते हैं वो परिवार स्वास्थ्य चले वहां तक है तो उसके बाद भी रहेगा। श्वास बंद हो जाने के बाद, वही पिताजी मर जाने के बाद, रिवर्थ होने के बाद, पुनर्जन्म होने के बाद, 15 साल के बाद आएगा, बोला मैं तुम्हारा बाप था, मुझे मिलकत मैंने आपको ही दिया है, आप होंगे होंगे सब रूप दे देंगे आपको, जातीय स्मरण तो भी देंगे। आप सुन, एक व्यक्ति कोर्ट में गए, उसको जाके मैं सब न्याय था, उनको मालूम ये मिलकर सब मेरी है और मैं अभी पैदा हुआ झोंपड़ी में, तो उन्होंने बच्चों के पास मिलकर मांगी, तो बच्चों ने मना कर दिया कि तुम कैसे, हम 60 ईयर थे तो 15 साल के बाप कैसे हो सकते हो। बोला ये बात की बात नहीं है, तो प्रीवियस बात की बात है। तो फिर कोर्ट में गए, तो कोर्ट में पिताजी ने जो बच्चा था वो बात बताई, तुमने ऐसा किया था, ऐसा किया था, ऐसा किया था, तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ ये है, एजुकेशन ये है, तुम्हारी शादी यहाँ करवाई थी, तुम्हारी पत्नी का नाम है, तुमको इतना बच्चा है,
तुमने मेरे को यह मैंने तुमको ये कारोबार दिया था, ये सब सभी परिवारों से बारे में बताया है और जो बताया वो सब सही था। क्या बताया? सब सही था, जो बताया मुंह से वो सब सही था और लोगों ने स्वीकार भी किया। क्या बताया? कि जो बता रहे वो सब एज क्या है। फिर भी कोर्ट ने कहा कि हमारे पास जो कानून है वो ये बर्थ कर है, प्रीवियस बर्थ के लिए है, कानून ही नहीं बनाया गया है। नो एनी लॉ, कोई कानून तो हम कैसे उसको डिसीजन दे सकते हैं? दे सकते हैं? विदाउट कानून कैसे दे सकते हैं? अगर आप पार्लियामेंट पास करवाओ तो फिर दे सकते हैं। तो ये बात समझ नहीं दे सकते, तो वैसे वो भी नहीं हो सकते। स्वार्थ चले बहुत, इसीलिए महापुरुष कहते थे कबीर जैसे, खाप भी खिलाएंगे कर ले अपना काम, बाकी रहे रे न रहो संग में चले बाजा, एक बाजा भी साथ में नहीं आए। प्रश्न करना तो करो भाई स्वामी जी। ठीक बोलो हेलो सर, एक क्वेश्चन था। आपने जैसे कहा कि कैदी का एग्जाम्पल है जो जेल में रहता है और एक नॉर्मल इंसान जो बाहर की दुनिया में रहता है, वो दोनों में कुछ फर्क नहीं होता तो, लेकिन कैदी ने पहले फ्रीडम उसको पता चल गया कि क्या रहता है, मतलब फ्रीडम क्या होता है, और फिर वो जेल में जाते हैं तो उसके माइंड में रहता है मुझे फ्रीडम चाहिए, लेकिन नॉर्मल आदमी पहले से ही वो इसी वातावरण में रहता है, उसने फ्रीडम का भी वो महसूस ही नहीं किया, तो उसे समझेगा कैसे? इंसान फ्रीडम को इसीलिए समझता नहीं है क्योंकि उसके पास जो दृष्टि है वो हैंडीकैप होने की है, डिपेंडेंट होने की है। ये प्राप्त करूंगा तो सुख मिलेगा, ये खाना खाऊंगा तो सुख मिलेगा, ऐसा कपड़ा पहनूंगा तो सुखी होगा, ये डिग्री मिलेगी तो सुखी होगा, इतना पैसा मिलेगा तो सुखी, ऐसा मकान मिलेगा तो सुखी होगा, ऐसी काम मिलेगी तो सुखी होगा, मैं घूमने के लिए जाऊंगा तो सुखी होगा, ये मेरी बिलीफ है। तो मैंने बिलीफ बना दिया, फिर क्या करते था? बिलीफ बंधन बन गए। क्या बन गई? अभी मैं सुख ढूंढना चाहता हूं, बंधन में तो सुख है नहीं। आप समझे ना, मैं हैंडीकैप हो गया। लेकिन वो बाहर के अंदर वो जेल के अंदर वो उसकी दुनिया होती है, उसको समझेगा नहीं ना कि बाहर फ्रीडम करने को सोचता है। मैं वही कहता हूँ कि जो लोगों को जब बंधन में समझ में नहीं आएगा, वहां तक सब कुछ होते हुए भी सच्ची मुक्ति, सच्चा फ्रीडम या सच्चा सुख अनुभव नहीं होगा। सब कुछ होते क्योंकि आपकी सुख के लिए वो डिपेंड आधारित सिर्फ आपके लिए। तब क्या है, ये कपड़ा पहनने से मेरे को आनंद आता है, वो मेरी भी लेता है, कपड़े का स्वभाव आनंद देना नहीं, ये माला पहनने से मेरे को आनंद होता है, माला का स्वभाव आनंद देना नहीं, ये खाने से मेरे को सुख मिलेगा, खाना चीजें जितने कहती तुम्हें आपने चला, ये मकान से मेरे को सुख मिलेगा, मकान में कहता है मैं अपने चलता हूँ, ये कार से मेरे को सुख मिलेगा, कार नहीं कहती तो मैं कहता हूँ, तो आखिर तुम्हारी बिलीफ भी गलत है, फिर आप कहोगे मेरे को सनातन सुख या रियल सुख चाहिए, हाउ इट इज पॉसिबल, जब आपकी बिलीफ भी गलत है, जो चीज में सुख देने का स्वभाव ही नहीं, इनमें से आपको सुख चाहिए मिलेगा? So we are failing birth to birth because of wrong way. हम साधनों से दुखी नहीं है, अज्ञानता से दुखी है। आज से 100 साल पहले लोगों के पास अभी जो साधन है ना, इसके 2% भी नहीं था। दो बर्तन थे, दो जोड़ी कपड़े थे, टूटा फूटा घर था, पानी का मटका था, ऐसे ही थे, थोड़ा अनाज पानी था बस, स्टिल दे आर मोर हैप्पी देन टू द पीपल। यस और नो?
बिकॉज अनप्रिपेयर्ड होता है। आज क्या हो गए, इसके बिना नहीं चलेगा, इसके बिना नहीं चलेगा, इसके बिना नहीं चलेगा, इसके बिना नहीं चलेगा। ऐसी आपने हजार चीज बना दिया, फिर कहते मेरे को सारी चीज दे, इतना सारा डिपेंडेंट किसान की कैसे होगा? आप देखो तो आपने 1000 चीज के ऊपर बिल लगा दिया, ये चीज से मेरे को शांति या सुख मिलेगा। अभी 1000 चीज में से एक खरीद दी जो तो आपको भुगतना है, तो उसे चले दो जो तो आपको भुगतना है, यानी आपका जो तो कंडीशन रहेगा एज पर द लॉ बिलिंग। अब डिपेंडेंट क्यों हुआ? चीजों को यूज करना वो गलती नहीं है, आप समझो, चीजों का उपयोग करना वो गलती नहीं है, मगर चीजों में रॉन्ग बिलीफ वाले सोच के आरोप करना वो गलती है। समझ में आया? आरोप निकाल दो तो स्पष्ट हो गया, वही तो अज्ञानता है, वही अज्ञानता है। पर निकालना क्या है? You understand? You have any question? Okay. Yes. Mike. Yeah. Yeah, push it. Swami ji, aaj bahut saare bachche hain, ye diamond nahi bana, khalis tatva, kewal jeev ko hi. Bata. To pachi diamond ko kitna vasu vichare? Jeev tatva se bana hai. सब में जीव है, पृथ्वी का है, पृथ्वी का है जीव। अंत क्या है अभी? अंत क्या है अभी? पृथ्वी को डायमंड होने हर चीजों का जो अंत आता है, हर चीजों का वो चीज परमानेंट नहीं होती है, तो उनकी अवस्था परिवर्तन। तो ये सुख दुख के लिए क्या सकते? इनको सुख दुख नहीं होता है, सुख दुख नहीं होता है, ये उसका एक इंद्र जीव का लाइन, इसमें सुख दुख, सुख दुख तो ये जब से फीलिंग होता है एक्टिव फॉर्म तब सुख दुख होता है, एक इंद्र में सुख दुख नहीं होता है। ये जितने भी पेड़ पौधे हैं इनको फील होता है कि आत्मा है, हमारी तरह वो शुद्ध का अनुभव नहीं। जैसे आप चावल हैं तो चावल में भी जीव तो है, मगर जो गर्म पानी में डालोगे तो भाग नहीं जाए, तो ऐसा जीव तो है, जीव तो है, मगर उसको फीलिंग हमारे जैसी फाइव सेंसेस प्लस बुद्धि है ऐसी फीलिंग उसको नहीं। वेदना और संवेदना हमारे जैसे पृथ्वी का है, पानी का है, अग्नि का है, वायु का है और वनस्पति का है, ये पांचों पांच एक केंद्रीय जीव है। क्या होता है? सभी में, मगर वो हमारे हम जिस प्रकार से फील करते हैं ऐसा फील इसमें नहीं है। बहुत क्या क्या कहते हैं इसको, बहुत माइंड ऑफ फीलिंग, पॉइंट 1% से भी ऐसा बिल्कुल फीलिंग नहीं, ऐसा नहीं है, मगर इसको हम काउंट नहीं कर सकते, आप समझो, ऐसे बिल्कुल हमारे जैसी फीलिंग नहीं है। आई से डिपेंड, खाने की चीज का आयुष्य कम होता है, पेड़ का आयुष्य लंबा भी होता है, शॉर्ट भी होता है, हर साल उगाओ फिर काट दो, फिर उगाओ फिर काट दो, डिपेंड, लंबा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, इक्वल नहीं होता है। ये पानी का है, पानी का जीव का आयुष्य तो एक सेकंड का भी नहीं होता है, समझे? यस, अब स्वामी जी मेरे को पूछना था कि हमने सपोज पहले कुछ बाधा ली है, बाधा हाँ, तो अब ज्ञान मिला है, अब समझ में आ गया, तो उस बाधा को हमको मतलब करना चाहिए या फिर छोड़ देना चाहिए?
चलो प्रकृति ने अपने उदय से बाधा दी जो भी विद्युत दशा कम पहुंचे और प्रकृति के समुद्रों का आएंगे तो प्रकृति छोड़ दी है वो हमारा सब्जेक्ट नहीं है वो उदय कर्म का सब्जेक्ट उदय कर्म से लिया और उदय कर्म से खत्म हो गया आप सब ने आप अहंकार करोगे मेरे को बाधा छोड़ दे और कर सकते मगर इतना जरूर ध्यान रखना सिर्फ अहंकार ही आपका रहता है तो उदय कर्म उदय कर्म से ही बिगिनिंग है और उदय कर्म से ही जन्म और मृत्यु भी उदय कर्म से है अब इसमें हमारे चॉइस या हमारा एफर्ट नहीं मगर भ्रांति से लगता है क्या बताए रिलेटिव सत्य है दुनिया को रिलेटिव चलती है कई लोग मुझे स्वामी जी आप विज्ञान की बात करते हो विज्ञान को समझ में आता है मगर जब व्यवहार में चले जाते तो विज्ञान की अवधारणा से रहती नहीं है तो मेरा पता नहीं रहता उसका कारण क्या है आपने जो सुना हुआ है इसका पावर तो होता है मगर पावर ऐसा नहीं कि आप 24 आवर्स इसको के पावर का उपयोग करें फिर क्या होगा यहाँ आपने 2 घंटा सत्संग सुना उसके बाद क्या गए आप व्यवहार में गए परिवार में गए वहां रिलेटिव सत्य का माहौल तो वो आपका जो विजन है वो रिलेटिव सत्य का पक्का करेगा तो यहाँ 2 आवर्स का एक और वहां 22 आवर्स का एक तो अंतर तो रहेगा तो फिर क्या कर रहे हैं 24 आवर्स तो सत्संग में रहना पॉसिबल भी तो ज्ञानी क्या कहते हैं भले जो प्रत्येक सत्संग बिताए उदय कर्म के आदि वहां तक तो सत्संग सुनना है इसका पावर का बेनिफिट भी लेना है उसके बाद हम खुद जो सुना है इसका उपयोग करके भी सत्संग में रह सकते हैं यानी वो सत्संग सुना है उसका उपयोग करके भी सत्संग में रह सकते एनी टाइम एनी प्लेस और इससे भी हम अपना पावर जो है उपयोग का अनुभव का पुरुषार्थ का वो बढ़ा सकते स्वामी जी अभी आप हमको समझाते हैं पर अभी ऐसा लगता है कि जैसे हम सब हमारे बच्चे वो बड़े होंगे वो ऐसे एज में बड़े होंगे तो उनको तब कौन समझाएगा सबका अपना अपना तकदीर होता है इसमें क्या करो राम जी थे रावण भी थे सबका अपना अपना तकदीर हम क्या कर सकते हैं हम तो सिर्फ कर सकते हैं भावना कर कि उनको भी कुछ अनुभव ज्ञान मिले समर्थ पुरुष मिले ऐसा भाव कर सकते हैं बाकी है तो उसका तकदीर और तकदीर ले क्या सकते क्या ये तो आज के एजुकेशन में आपने सिखा दिया है कि हाँ इसको ट्रेन कर सकते हैं ये रॉन्ग भी सीखता है मगर ये पूछ सकते हैं क्या है कोई व्यक्ति ट्रेन नहीं होता है सब अपना सब व्यक्ति अपना कैरियर लेके आया है न हैज पर कैरियर वो पर हैज पर पूरी डिजाइन नहीं करा है और उसी को फॉलो करें आप इसको मोड़ना चाहोगे भले प्रयत्न कर सकते हैं तो मना नहीं कर सकते मगर जितना वो उसके डिजाइन में होगा उतना ही वो रिसीव करेगा बाकी का बाईपास कर लेगा तो सर व्यक्ति क्योंकि पैदा होने से पहले ही लाइफ की डिजाइन डिसाइड हो चुकी है तो बाद में जन्म होता है तो डिजाइन के मुताबिक क्या होता है फॉलो होता है तो इसमें आज हम कुछ नहीं कर सकते और इसीलिए मैंने कहा दुनिया के कोई भी गोल्ड मेडलिस्ट प्रोफेसर टीचर किसी को डॉक्टर चार्टर्ड अकाउंटेंट या लॉयर नहीं बना सकते अनलेस इसमें बीज है तो ओपनर बन सकते हैं मगर क्रिएटर तो किसी को डॉक्टर बनाया ये क्रिएशन नहीं हुआ ये ओपनर की प्रोसेस है क्या है हम इसको क्रिएट करते हैं कि हम आदमी इसको डॉक्टर बनाया इसको एक्टर बनता है इसको चाहे ये रॉन्ग बिलीव रॉन्ग का मतलब रिलेटिव उनके अंदर बीज था तो इसको समय समय पे ओपनर मिला और वो एक दिन बनते हैं बच्चों की चिंता करना कैसे कम करें
है। देखो बच्चों की चिंता करना ये क्या है, आज जिस प्रकार का एक माहौल है कॉम्पिटिशन एंड कंपेरिजन क्या है, और इसीलिए बच्चों से ज्यादा माँ बाप को चिंता होती है आज आज के माहौल। ढाई ढाई तीन साल का होता है तुरंत स्टार्ट हो जाता है इसको स्कूल में लगा दो, तो बच्चा जब तीन साल का होता है तो आधे दिन में होता है उसको उठा के ले गए स्कूल में डाल दिए। रिक्शा कर लो, रिक्शा में जाके आएंगे, फिर घर आएगा ट्यूशन करो, इतना बोझ था इनको, डबकी मशीन थोड़ा है। मगर आज माँ बाप की जो ख्वाहिश होती है बच्चे की वो ऐसी प्रेशर वाली होती है, इसको जीना आ रहा हूँ बोला छोटू ले जाए क्या करेगा, इनको इतना लोड बता देते हो आप सुनते ना। मेरा बच्चा तो क्रिकेट में भी मास्टर हो गए, एजुकेशन में भी हो गए, स्विमिंग में भी हो जाए, कराटे में भी हो जाए, डांसिंग में भी हो जाए, आर्ट में भी हो जाए, भी एक एक बच्चा है कितनी रिस्पॉन्स देते हो। इसके लिए तो 10 की 10 वोट के लिए एक नहीं चाहिए, सबका अलग अलग रूप होता है, सब एक ही बच्चे में जिम्मेदारी रखा होगा तो क्या होगा आप समझे, हर व्यक्ति का अलग अलग रोल होता है, तुम एक ही बच्चे को डाल दोगे तो क्या होगा बच्चा, नहीं इसमें जाएगा नहीं कंफ्यूज हो जाएगा, ये कोई मशीन थोड़ी है कि इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं, ये जीवित है। हाँ सम्यक प्रयास करो, कैसा करो इसको दुख दर्द नहीं होता, ऐसा इतना प्रेशर डाल देते हैं कि उनको इनका जीना आराम हो जाता है। मतलब वो छोटा बच्चा मैं पूरे क्या करूँ, आप फिर इतने सारे जगह को भेज के फिर रात को कहो कि चलो भी पढ़ने के लिए बैठो, बाद में खाना दिन तक बेचारा पड़ेगा ऐसा थोड़ी रू जाए उनकी भी गलत से फिर आप उसको डाल हो जाए तुम जान नहीं रखते उसको क्या करे, उनकी कैपेसिटी के बियॉन्ड है क्या है, मगर ऐसा माहौल है क्या करूँ। तो आज माता पिता भी उनके साथ जो बिहेव करता है, कहीं एक व्यक्ति का शूटिंग करोगे कि माता इसको बच्चे को उठा दिए सुबह और सब प्रक्रिया का शूटिंग करके रात को उसको सुला दिए, इसका आप शूटिंग करोगे तो आपको ऐसा लगेगा ये उसका बच्चा है या किसी को त्रास दे रहा है, ऐसा लगेगा बिना बल्दी चलता है त्राही जाएंगे, इनको कुछ नहीं कहता हमको कॉम्पल्सरी करवा रहा है तो ये बेचारा क्या करेगा, तो ये तो माहौल है क्या करेगा। और फिर समाज का डर, इसका डर तो बच्चे को तो क्या है, बच्चे को होशियार है बच्चा तो वो 8% उनकी कैपेसिटी है मार्क रहेंगे, और हमारे माँ बाप इसको फोर्स करते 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 एक विषय और एक गेट तक ला दिया बच्चा, फोर्स करते करते पढ़ाए और जब 88 आ गया रिजल्ट तो भी माँ बाप क्या देंगे, बस 88 भी आ आप समझे, यानी उसको उसमें भी कोई आप सपोर्ट नहीं, मां सपोर्ट भी नहीं, मुंह पे खुशी नहीं माँ बाप के, बच्चे को लगता है कि मैंने कितनी भूल कर दी भाई, और उसका माँ बाप का रिजल्ट देखो तो दोनों का 88 नहीं आया मिला क्या माहौल है क्या है, जबरदस्ती है क्या है जबरदस्ती, तो इतना नहीं होना चाहिए, उनको ग्रो होने दो, सब अपना भविष्य लेके आए हैं, हो सके तो अच्छा संस्कार दो, उनको खेलने का मौका दो, आनंद करने का एक मौका दो, इंसान है बच्चा नहीं खेलेगा तो क्या हम खेलेंगे। तो कहने का मतलब ये है एक नॉर्मल रहना प्रैक्टिकल, ऐसा डरने की जरूरत भी नहीं है, और ऐसा भी नहीं कि बच्चा कुछ नहीं कहेगा, कहने का बच्चा है छोटा है उनके पास अभी इतना मैच्योरिटी नहीं है, तो बार बार को गाइड करना पड़ता है, सिखाना पड़ता है, करना चाहिए, मतलब प्रेशर कम रखो उसको, खेलने दो क्या है आप समझे, ये फ्लावर है
इसको मानो के आठ घंटा उसको ओपन होने में लगता है तो तुमको दो घंटे में खींचता है कोई तो जबरदस्ती थोड़ी है नेचुरल प्रोसेस होती है क्या होती है हर बार ये भी नेचर है तो इनका भी नेचुरल प्रोसेस होता है और हर बाप हर महान पुरुष अपने कर्मों से महान होता है क्या होता है बाहर कोई महानता इसको देता नहीं बाकी सुदामा और कृष्ण तो एक ही जगह पर पड़े थे एक महाराजा बन गए एक को खाने का भी भाव आता तो क्या करेंगे इसको पढ़ाने वाला थोड़ा गलत सबका दोनों का तकदीर ही अलग निकल जाता तो ऐसी बात और इसीलिए हो सके बिना अपनी मर्यादा में रहते इसको खेलने का मौका दे जबरदस्ती मत दुनिया को देख के जबरदस्ती और बस नॉर्मल पहले जमाने में यहाँ जो भी उम्र वाले हैं लेस देन प्लस 70 के जो उम्र वाले हैं वो सबको मालूम है कि उनके परिवार में उस जमाने में 10-10 बच्चे होते थे आप समझे मगर 10 बच्चों के लिए कभी माँ बाप ध्यान नहीं करते अपने आप बड़े होते खा कर पीना पढ़ना खेलना सारा कुछ ध्यान मान भी कैसे सेट करते हो 10 बच्चे का ध्यान रखेगा उनको खाने का ध्यान रखेगा क्या फिर भी नहीं बड़े होते थे फिर नहीं मार होते थे ऐसा थोड़ी है नहीं तो कहने का मतलब यह है कि मर्यादा से उसको आगे बढ़ना सबका मतलब भविष्य लेकर आए और हमको एक माँ बाप की तरह इसको गाइड करना चाहिए वो करो मगर उसको जबरदस्ती न करना इनको ऐसा लगे कि मेरा कुछ शिक्षा दे रहे हैं शिक्षा का मतलब ऐसा लगना चाहिए वो कुछ मेरे को मेरे जीवन के लिए कुछ ऐसी बात बताना चाहते हैं ताकि मेरी तरक्की हो तो उसको ऐसा लगना चाहिए कई बच्चे तो ऐसे होते हैं वो कंपेयर करते हैं तो क्या करेंगे मेरे कारण गया था 95 में एक बच्चा था बोला मेरी माँ मेरे को बहुत मारती है और बोल करती है मैं क्या करूँ मेरे अपने आप को क्या लगता है बोला ये तो रेडिया के अचार में बंद कर सकते इसको बंद भी नहीं कर सकता उसमें तो स्पीड भी होती है स्पीड भी नहीं होती तो बच्चे के दिमाग में हमारी वैल्यू भी क्या है तो इतना नहीं करना कहीं ये प्रकार के एटीट्यूड नहीं होना चाहिए मतलब आगे बढ़ेंगे इसमें क्या है जैन धर्म के हिसाब से ज्योग्राफी अलग है जैन धर्म के हिसाब से हमारी ज्योग्राफी अलग है धरती ऐसी ये ऐसा है तो और साइंस के हिसाब से एकदम अलग है जैसे ये मून पे जाते हैं और ऐसे सब होता है तो जब मतलब बच्चे जब पूछते हैं तो ये इसको कैसे हम जैन इसको सही बता सकते देखो जैन धर्म में जो यूनिवर्स की बात कही है जैन धर्म में यूनिवर्स की बात कही है वो बहुत बड़े यूनिवर्स है ये छोटी नहीं आज जो दिखाते पढ़ाते गैलेक्सी इससे तो बहुत बड़ी है ठीक है और अभी हमारे वैज्ञानिकों के पास टेलीस्कोप का हो या इंस्ट्रूमेंट का हो उसके लिमिटेशन मर्यादा गलत ऐसा नहीं जो भी जानते हैं वो सही जानते हैं मगर उससे बहुत आगे जो कुछ भी है वो नहीं जानते वो मर्यादा है आप समझे तो छोड़ तीर्थंकर भगवान तो ने अपने केवल क्या है देख कर बताया वो तो बियॉन्ड होता है यू अंडरस्टैंड तो इसको समझने के लिए तो उनको तो बहुत अवतार लेना तो इसीलिए रिलेटिव सत्य है और फिर अंदर रहेगा आप समझे रहे क्योंकि रिलेटिव सत्य में लिमिटेशन है क्या आपने क्या तो कहा है क्या तो सुना है पढ़ा है वही आप मानो बाकी क्या मानो नहीं मानो तो इसलिए ये विजन की बात उनका विजन डिपेंड है आई पुस्तक का और केवल ज्ञानी का विजन अलग
तो अनलिमिटेडिज्म के आधार से उनमें उनकी बात सच्चाई होगी, सनातन सत्य और उनकी बात व्यवहार सत्य है। व्यवहार सत्य का मतलब हमने जो कुछ देखा है वो आपको बताना है, ये बहुत कुछ देखना बाकी भी है। आप समझे? तो एक एंगल से गलत नहीं कहेंगे मगर लिमिटेड विजन इतना कहेंगे। आप समझे? बाकी लोग क्या कह सकते हैं? स्वामी जी सच्ची जय सच मतलब आपने डोमेस्टिकेशन बात करी सब टॉक्स में लेना चाहिए, लेकिन मनुष्य फिर ऐसा आता है कि स्वभाव का योग्य मतलब उसको देना चाहिए। हम किसी को भी देते हैं उसका गलत उपयोग करते हैं, वो करते हैं तो वो चाहते हुए भी नहीं दे पाता, तो फिर उसके लिए क्या मतलब? ये तो मैंने सामान्य भाव से कहा है कि एज अ ह्यूमन कुदरत ने आपको कुछ दिया है पुण्य के बल से, तो आप बांटोगे तभी इन्वेस्टमेंट हो, जब खर्च करोगे तो एक्सपेंस। इस सिंपल चीज है, इसमें डिवीजन बना सकते हैं कि कुछ जरूरत को देना चाहिए, जरूरत के बिना नहीं देना चाहिए, बराबर है, इसमें गलत नहीं है। मगर वो किसी को बांटोगे वो आपका इन्वेस्टमेंट कोई भी है। अभी पसंद भी आपको करना है कि कहा दे रहा है, कहा देना है, किसको दे रहा है, किसको नहीं दे रहा है, मगर जिसका जिसको दोगे वो आपको हेल्प करेगा, वो आपका इन्वेस्टमेंट है, उनको देना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कि उनके पास चॉइस है, वो लॉ ऑफ नेचर है। क्या है? आपके घर पे आपको एक व्यक्ति नौकर की तरह 24 घंटा काम करता है, आप उसको 5,000-10,000 रुपया देते हैं, ठीक है, और वही आपके घर की व्यक्ति ऑफिस में जाके 8 घंटा काम करती है और 1,00,000 कमाती है, तो ये सब पुण्य तो है, तो ये आपको देना है। 10,000 रुपया हो इतना काम करता है और वही समय कम समय कम मेहनत से 1,00,000 रुपया लेकर आता है, आखिर पुण्य तो है और क्या है? पुण्य प्रमाण जैसे, तो इसीलिए मैंने कहा कि भी बांटने से कम नहीं आपकी क्रेडिट बढ़े। क्या बताया? क्रेडिट बढ़े। अभी हमको डिवीजन बना लेना है कि कोई गलत इस्तेमाल करता है उसको नहीं देना, ठीक है। बाकी समाज में जो बहुत सारे निधि है इनको जिस प्रकार के कर सकते हैं, एंड यू आर कैपेबल इफ यू विश तो आप इसको दे सकते हैं। कोई व्यक्ति के पास फीस नहीं बेचा है, पास पढ़ना है तो इसको दे सकते हैं, किसके पास खाना नहीं है तो अलग दे सकते हैं, किसी ने फटा कपड़ा पहना है तो कपड़ा दे सकते हैं, इसमें कोई मेडिकल प्रॉब्लम्स है तो उसको दवा दे सकते हैं, तो कहने का मतलब नहीं। और यही देखना चाहिए आप समझे? तो मगर कॉन्सेप्ट क्या है? व्हेन यू गिव द क्रेडिट टू अदर्स योर क्रेडिट टू द अदर नेचर विल गिव यू द क्रेडिट टू यू नेक्स्ट नेक्स्ट पर्सन। आपका बैलेंस होना चाहिए। आप उन्हें क्या है? बैलेंस। बैलेंस नहीं होगा तो क्या करोगे? आप कितने भी स्मार्ट हो मगर बैलेंस नहीं तो क्या करोगे? आज देखो कहीं सारे मारवाड़ी लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे नहीं है, कहीं को तो साइन करना भी नहीं आता है, आप समझे, मगर उसके पास जो उसके जो जॉब करने वाले हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंट समझे, तो उसका तकदीर है। आज उनके सम्मान है क्या कोई कंपनी चला सकता है? नहीं। उनके पास ऐसे एजुकेटेड थिंकर ब्रॉड विजन के लोग हैं जो इसको प्लान बताता है, मेहनत भी करता है, प्लान को प्रेजेंटेशन भी करता है और पैसा इसको मिलता है, क्योंकि पुण्य तो उसका है। ये सब नौकरी क्यों करते हैं? इन्वेस्टमेंट तो उसका है, आप समझे, सब बात। और उसमें कोई गलत व्यक्ति मिल जाए वो काम कर रहे हैं, तो ऐसा तो हर बात ये तो सिंपल स्ट्रेटेजी मैंने बताया कि ये हम दूसरों के लिए कुछ भी वो इन्वेस्ट हमारे लिए कुछ भी करेंगे वो एक्सपेंस है, अपने पुण्य था वो एनकेस करेंगे वो कैरी करो, मगर दूसरों के लिए कुछ भी किया इसके आपको क्रेडिट मिले और वही क्रेडिट उनके माध्यम से आपको दिए हो, भले बॉडी अलग ये भी कुदरत का काम दोनों को मिला, ये हमारा काम इट्स अ लॉ।
जय सचिदान। आपने बताया कि बच्चे को अच्छे भाव करना चाहिए, तो भाव और प्रार्थना में क्या फर्क? और अपने कोई बच्चे नहीं पर अपने आजूबाजू की सगा संबंधी हो उसको भी ये अच्छे करने के भाव होते हैं, तो भाव काम करता है कुदरत का काम है प्रार्थना पर क्या है, तो कौन सा ज्यादा हो? दोनों बात को रिलेटेड है, भाव और प्रार्थना। मगर हाँ, भाव एक चीज ऐसी है कि उसमें गलत और सही दोनों भाव हो सकते हैं, गलत भाव भी हो सकते हैं। और प्रार्थना 99% अच्छे भाव, अच्छे ही प्रार्थना, भाव में बुरे भी हो सकते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकते हैं, प्रार्थना पॉजिटिव अच्छी। और किसी के लिए भी प्रार्थना करोगे तो पॉजिटिव गलत हो, मगर भाव गलत हो सकते हैं, तो दोनों का रिजल्ट एक ही होता है, दोनों का आउटकम के रिजल्ट अलग है। अलग हम सर क्या स्ट्रेंथ के ऊपर है, आपके भाव की स्ट्रेंथ के ऊपर रिजल्ट है स्ट्रेंथ। और एक प्रश्न के जो साइंटिफिक सर्कल एविडेंस जो बोलते हैं वो भी कुदरत के कानून में संचालन में आता है, उसके क्या संबंध है? ये सिर्फ साइंटिफिक सर्कल एविडेंस है, वो संयोग पर इकट्ठे होते हैं, तभी कुदरत का व्यक्ति क्या काम में बैठते हैं, टैक्स करते हैं, फिर घर पे आ जाते हैं, आपको पैसा दे दिया, फिर दो घंटे के बाद वापस उठा कि मैंने जो बैग रखी थी वो तो घूम गया, इसमें गोल्ड था, सिल्वर था, होटल था उसमें था घूम गए, अभी आपको टेंशन होता है, वो व्यक्ति आपको घर पे आके दिखा क्योंकि ऐसा है साइंटिफिक सर्कम टेंशन, क्योंकि आपका था और आपके पास रहने वाला था, अगर आपका उस समय का आपका कनेक्शन खत्म होता है तो वापिस नहीं आता। किसी को मार बेचा लाख रुपए का और वो लाख रुपए के मार के अंदर उसमें 50% प्रॉफिट था, ठीक है, तो उस समय उन्होंने कहा कि देखो मैंने बिजनेस कैसा किया, 50% प्रॉफिट मिलता है, और दूसरे व्यक्ति को मार देते हैं लाख रुपए का उधार, वो वापस नहीं देता है, तो बुद्धि कहाँ गई है? बुद्धि से दुनिया नहीं चलती है, आप इंडिया के एविडेंस से चलती है, बुद्धि तो लौकिक बात है, सभी बात वैसे मुझमें भी विराजमान है, आपका स्वरूप वो ही मेरा स्वरूप है, वो ही मेरा स्वरूप है, मेरा स्वरूप शुद्ध आत्मा है, यही शुद्ध आत्मा भगवान, यही शुद्ध आत्मा भगवान, मैं आपको अभेद भाव से, मैं आपको अभेद भाव से अत्यंत भक्ति पूर्वक, अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करता हूँ, अज्ञानता के बस, अज्ञानता के बस और जागृति के बस, और जागृति के बस मैंने जो जो दोष किए हैं, मैंने जो जो वो सभी दोषों को, वो सभी दोषों को आपके समक्ष, आपके समक्ष जाहिर करता हूँ, जाहिर करता हूँ, उनके लिए, उनके लिए हृदय से, हृदय से क्षमा याचना चाहता हूँ, क्षमा याचना चाहता हूँ, हे प्रभु, हे प्रभु मुझे क्षमा करे, क्षमा करे, क्षमा करे, मुझे क्षमा करे, क्षमा करे, क्षमा करे, और बार बार ऐसी गलतियां न करूं, और बार बार ऐसी गलतियां न करूं, ऐसी आप मुझे शक्ति प्रदान करें,
ऐसी आप मुझे शक्ति प्रदान करें। हे सुधात्मा भगवान, हे सुधात्मा भगवान, आप ऐसी कृपा करेंगे, आप ऐसी कृपा करेंगे, हम में से भेद भाव निकल जाए, हम में से भेद भाव निकल जाए और अभेद स्वरूप को प्राप्त हो, और अभेद स्वरूप प्राप्त हो, आप और हम, आप और हम अभेद भाव से, अभेद भाव से तन्मयाकार रहे, तन्मयाकार रहे। जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद।